हाय साथियों, आदाब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप लोग देख सकते हैं ये हम लोग एक मोटर लगा रहे हैं। एफसीयू का मोटर है ये हमारा मोटर है। इसमें जो पहले मोटर था उसमें इशू ये था कि किसी ने उस मोटर को रॉन्ग डायरेक्शन में लगा दिया था और उसके साथ में 10 एमएफडी का कैपेसिटर लगा दिया था किसी ने। जबकि ये पहले जो मोटर था वो 3 एमएफडी से कैपेसिटर से चलने वाला मोटर था, लेकिन स्पीड बढ़ाने के लिए उसने 10 का लगा करके उसका वाइंडिंग ख़राब कर दिया था। तो अभी हम लोग ये मोटर नया लगाए हैं, दूसरा मोटर। और ये मोटर का ये स्पीड वायर है, कॉमन 4 स्पीड है। ये ब्लैक हाई, ब्लू मीडियम और रेड लो है, वाइट कॉमन।